ये मैं मौजूद हूँ अपने इलाके में और यहाँ पर जो है ना बहुत तेज़ बारिश शुरू हो गई है और मैं जो है ना मुझे फँसा दिया है रास्ते में। ये शुरू हो गई है, ये जो है ना तालाब है, ये तालाब है बहुत बड़ा और आप देख सक